बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अमीन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आहल टीवी। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूं। आज जो अपना चूज़ा है माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शहर नंबर 1 और 2 का आज दिन हो गया है 23वां शुरू। इसके 22 दिन हो गया मुकम्मल। अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त जा रहा है। और शहर नंबर जो हमारा 3 है वो आज 21वें दिन में है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ज़बरदस्त जा रहा है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आए अब करते हैं वीडियो शुरू। हाँ तो दोस्तों मैं अभी आ गया हूँ शहर नंबर 1 में। तो माशाल्लाह चूज़ा आपके सामने है, ज़बरदस्त जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ भी शहजाद कितनी में डाल दी है? जी 12 में डाल दी है जी। हाँ अच्छा। हाँ खादम जी उस्ताद जी, क्या हाल है? ठीक ठाक। तो आप सुनाएं? मैं ठीक हूँ। तो कितने पंखे चल रहे हैं आज? 4 पक्के उस्ताद 4। जी। हाँ कैसे चल रहे हैं 4? 2 टेम्परेचर पे उस्ताद जी, 2 मैनुअल। हाँ विसैम जी सुनाओ कैसे हो? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर। ठीक हो? जी। अच्छा कितनी फीड लगाई है आज? सर जी आज 38 बोरी चल गई है जी माशाल्लाह। माशाल्लाह। हाँ तो दोस्तों चूज़ा आपके सामने है माशाल्लाह 1 नंबर शर्ट का। तो ये है टेम्परेचर आज का, आप देख सकते हैं इस वक्त 28.5 टेम्परेचर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये था हमारा शहर नंबर 1। अभी हम चलेंगे शहर नंबर 2 में और आपको वो भी दिखाते हैं। तो मैं आ गया हूँ शहर नंबर 2 में। तो ये है हमारे शहर नंबर 2 का चूज़ा आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह। इसका भी आज 23वां दिन है, इसके भी 22 दिन हो गया मुकम्मल। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप नज़र मारें ज़रा चूज़े को माशाअल्लाह। शहर नंबर 2 में कितने पंखे चल रहे हैं? 4 पक्के उस्ताद जी। 4। जी हाँ। अच्छा ये कैसे चल रहे हैं? 2 मैनुअल उस्ताद जी, 2 टेम्परेचर पे। अच्छा वो टेम्परेचर पे कितना पंखा चल रहा है? एक तो 30 पे ऑन है तो 29.5 पे ऑफ है। अच्छा एक 29.5 पे ऑन है और 29 पे ऑफ है। सही है जी हाँ। चलो। हाँ भाई शहीद कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद जी, ठीक ठाक। ठीक हो? जी हाँ। अच्छा तो कितनी में डल है? टोली उस्ताद जी 4 हैं, अभी चक्कर लगा रहे हैं। अच्छा जी हाँ। फीड कितनी चली है? 33 बैग। जी हाँ। चलो सही है। जी सर जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह फिट हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये पाँव दिखाओ अपने, तुम्हारे पाँव बहुत ख़राब हो गए हैं। ये देखो, ये देखो दोस्तों, ये कितने पाँव जो है ना ये सारे ख़राब हो गए हैं, आप देख सकते हैं। साधम तुम्हारे भी हैं? मेरे भी है सर। दिखाओ, ये देखें। तो मैं इनको अक्सर हल बताता हूँ लेकिन ये हल करते ही नहीं है। मैं इनको कहता हूँ वो जो होती है हवाई चप्पल जिसे बोलते हैं वो मंगवाएं, वो डालें। उसके साथ कम से कम 80% जो है ना वो फ़र्क पड़ता है, पाँव ख़राब नहीं होते। तो मंगवाओ ना। लेके आऊँगा कल को। अच्छा जी हाँ। तुम भी मंगवाओ, लेकर नहीं आऊँगा। तो चलने से बेजार हो जाओगे। जी ठीक है ना? ठीक है। हाँ भी अली गुलाम जी उस्ताद जी। सुनाओ कैसे हो? अल्लाह शुक्र है उस्ताद जी। ठीक हो? हाँ जी। अच्छा कितनी मोटलिटी की है आज? हमने कहा 7 मोटलिटी। हाँ जी। फीड कितनी चलाई है? ये 32 बैग चलाए हैं। हाँ जी। अच्छा हाँ यार वो तुम्हारी वीडियो तो मैंने डाली थी जो, वो किसी ने दुआ तो की नहीं है यार। बस वो उसको छोड़ते हैं और दूसरी बनाएंगे। तो ये क्या खड्डे हो रहे हैं तुम्हारे सारे? ये खड्डे ऐसे ही हो रहे हैं। बूढ़ा हो गया उस्ताद जी। हैं? बूढ़ा हो गया इसलिए देखे ना, हाँ नहीं, ये वो माँ शायद से बूढ़ा बूढ़ा हो हो गया गया। इसलिए ऐसे होता ये जा रहा ज्यादातर वो शादी का सोच रहा है ना, इसी टेंशन में। अच्छा ये टेंशन में बूढ़ा हो रहा है। जी, जी। अभी हम ये हाथ बांध के इंतजार करते हैं, ये भाई कहने को जाते हैं दुआ बस करें दवा करें। कि इसकी जल्द जल्द शादी हो जाए। अच्छा तुम क्या कहते हो शहजाद, होनी चाहिए शादी इसकी या नहीं? जी होनी चाहिए यार। अच्छा जी हाँ। उम्र बढ़ रही है इसकी तो। बहुत ज्यादा उम्र होगी सर, बाल भी सफेद हो रहे थे। हाँ यार ये देखो बाल भी यार, बेचारे की। बाल सफ़ेद हो रहे हैं देखो कितने, गंज भी होगी है यार। शादी कर होनी चाहिए अब। हाँ सही करेंगे शादी। हाँ दुआ करते हैं भाई, आप लोग भी करें। कोई बोला था कि मैं भाई दुआ करे इसके लिए यार शादी हो जाए। 4 मंगनियाँ। हाँ भाई ये झूठ तो नहीं है, सर सच है ये। सच है ना? जी, इसकी 4 मंगनियाँ टूट चुकी है। टूटी नहीं है, इसने तोड़ी है। इसने तोड़ी। हाँ अच्छा। तुमने तोड़ी है ना? हाँ जी। इसने कहा वो बीमार हो गई है, 4 के साथ मंगनी हुई, चारों की चारों बीमार हो गई।
अल्लाह के बंदे क्या कर रहे हो? इसके नसीब में ऐसे है। ऐसे ही नसीब है। शमीर क्या करने लगे हो? उस्ताद जी स्प्रे कर रहे हैं स्प्रे कर रहे हो जी किधर? अभी शेडो में अंदर चूजे में सर। चूजे में जी हाँ, चूजे में अंदर कर रहे हैं, नमी थोड़ी कम है इसकी वजह से। नमी कम है, जी हाँ, चूजे के ऊपर स्प्रे करोगे? स्प्रे करेंगे जी। किस चीज़ की स्प्रे करने लगे हो? सर आज हम स्प्रे कर रहे हैं मेंथोल की। चूजे के ऊपर? जी हाँ, चूजे के ऊपर सर। एक और दो मशीनें हैं। ये एक मशीन में कितना पानी आता है? सर ये एक जी मशीन है 18 लीटर की है। 18 लीटर की? जी हाँ सही। जी। तो ये कितनी लगाओगे? ये सर 2 टैंकी जो लगाएंगे एक ही शेड में। चलो सही जी है। हाँ। ये जो हम है ना 300 ml डाल रहे हैं एक मशीन में। इसे भी अच्छी तरह हल करो। चलो भाई चलो जल्दी करो। पहले किस शर्ट में करवाओगे? सर 3 नंबर में। 3 नंबर में? जी हाँ। चलो सही है। हाँ हाँ चलो चलो चलो। दूसरा किधर गया? दोनों एक टैंकी लानी है ना। लगानी तो एक है ना, इधर से जाएंगे दोनों इकट्ठे, दोनों वापस आ रहे। चलो चलो सही है। ऊपर रख, ऊपर रख, ऊपर रख और ऊपर रख, बस। तो दूसरा किधर गया? सर वो बाहर आ रहा है असल में घोड़ा। तो इसका पाइप किधर है? पाइप टूट गया इसका। सही तरह घुमा के ना, इधर इधर भी घुमा ना, ऐसे ऐसे। तो स्प्रे जो है ये लड़के जो कर रहे हैं, पंखे हमने बंद कर दिए। ये इसके साथ ये होता है कि ज़रा सांस वाली जो नाली है वो अच्छी तरह खोल जाती है। ये मेंथोल की खुशबू जो है ना, ये सांस की नाली को खोल देती है, इसलिए जो है ना फ़ैन बंद कर देते हैं। कुछ लोग नहीं भी करते, लेकिन अगर फ़ैन बंद करके करें तो ज़रा रिज़ल्ट अच्छा आता है इनका। तो ये जो है ये आखिरी चक्कर लेके जा रहे हैं। ये हम जो है ये स्प्रे दिन में 4 मरतबा करवाया करेंगे। तो अभी चलेंगे 1 नंबर शेड में। हाँ भाई गुलाम मोहम्मद, कर लिए शुरू? करो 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 करो। शुरू। आहिस्ता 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 आहिस्ता। शेड नंबर 2 की जो है वो भी स्प्रे शुरू कर दी है। हाँ शमीर, ये सर क्या सूरत हाल रही आज की? आज सूरत हाल तमाम माशाल्लाह बेहतर रही। 1 नंबर की जो फीड थी दिन में 36 बैग थे, 2 नंबर के 32 बैग थे, 3 नंबर के 31 बैग थे। अच्छा तो 1 नंबर की जो आज दिन की अमवा थी वो थी आज 18। अच्छा जी 2 नंबर की थी 7, 3 नंबर की थी 5। सही। जी चलो माशाल्लाह। तो अभी तक की क्या सूरत हाल है? अभी तक की सूरत हाल सर 1 नंबर की जो अमवा थे वो 5 है, 2 नंबर की 2 है, बाकी आज 3 नंबर की वो 1 है। अच्छा, तो पानी में आज क्या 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 चल रहा है? पानी में सर 1 नंबर में जो हम डॉक्सी चला रहे हैं, 2 नंबर में जो न्यू माइसिन चला रहे हैं, 3 नंबर में इमेंटाकोल टिलमाइकोसिन चला रहे हैं। अच्छा जी एमेंटाकोल। टिलमाइकोसिन। एमेंटाकोल में क्या क्या है? उसमें सर एमेंटाटीन है अच्छा और एनरोकोलेस्टीन है सर। ठीक है, जी सही है। तो ये तीनों का हो गया? जी हाँ सर, तीनों मेडिसिन है रात की। कितने घंटे दोगे? सर ये हम चलाएंगे 12 घंटे। 12 घंटे। जी ये देखें दोस्तों, ये चूज़ा भी देखें और ये चूज़ा भी देखें। ये दोनों चूज़े एक ही दिन के हैं।
ये भी और ये भी आप देख सकते हैं कि ये तो बिल्कुल इसने वज़न ही नहीं किया। ये तो ऐसे जैसे आज ही जो है ना अंडे से निकल के आया। तो सुबह जो है ना गुलाम मोहम्मद का भी वज़न है। जी हाँ, चूजा आपने देखा है क्या क्रॉस करेगा आपको? मेरा इरादा क्रॉस करेगा उस्ताद 3 नंबर। 3 नंबर को क्रॉस कर जाएगा। 3 नंबर क्रॉस करेगा। हाँ भाई, क्या कहते हो तुम गुलाम मोहम्मद? उससे वजन हमारा अच्छा आएगा इंशाल्लाह। इनको क्रॉस करेगा? जी इंशाल्लाह। आसफ से भी पूछते हैं। हाँ भाई आसफ। जी उस्ताद। हाँ, तो क्या कहते हो कि वो जो 3 नंबर है वो आपको भी पीछे छोड़ेगा कि नहीं? नहीं उस्ताद, उम्मीद होता नहीं छोड़ेगा इंशाल्लाह। अच्छा जी उस्ताद। चलो देख लेते हैं, अभी कुछ घंटे ही बाकी हैं। टाइम क्या हो गया? टाइम दिखा, टाइम कुछ घंटे बाकी है ना। 10:57 यानी कि 11 बज गए हैं। तो बाकी कितने घंटे रह गए? 6 घंटे। 6 घंटे के बाद पता चल जाएगा कि किसका वजन अच्छा होता है। ठीक है ना, चलो देख। हाँ शमीर, ये सर, ये तीनों शेडों के कितने कितने पंखे चल रहे हैं? अभी सर तीनों शेडों में जो एक मैनुअल है, एक टेम्परेचर पे लगा हुआ है। अच्छा, जी तीनों में? तीनों में सर। अच्छा, शेड नंबर जो 3 है वो तो 2 बड़े हैं, वो उनका कितना कितना चल रहा है टेम्परेचर पे? पर सर अभी जो बड़ा माल है हमारा 1-2 नंबर का, उसका हम अभी 28 टेम्परेचर चला रहे हैं। जो 3 नंबर है उसका 28.5 चला रहे हैं। 5 पॉइंट का यानी फ़र्क रखा है। अच्छा, जी। तो उसमें कितना पंखा चल रहा है टेम्परेचर वाला? एक जो टेम्परेचर पे लगा हुआ है, जो 1-2 में वो जी। पंखा हमने लगाया हुआ 28, 28.5 यानी 28 पे टेम्परेचर चल रहा है। यहाँ पे जो हमने टेम्परेचर वाला पंखा रखा हुआ है वो 28.5 से 29 पे रखा हुआ है, एक मैनुअल है। सही है। जी हाँ। चलो ठीक। हाँ गुलाम मोहम्मद, कैसे हो? जी सर, ठीक ठाक हो, फर्स्ट क्लास। आप सुनाए कैसे है? मैं ठीक ठाक हूँ। जी सर। कितनी मोर्टालिटी की आज? मोर्टालिटी 3 है। 3? जी सर। अच्छा, तो स्प्रे कर दी आज? जी सर। अच्छा, तो क्या लगता है क्या वजन आएगा तुम्हारे शेड का? इंशाल्लाह सर वजन अच्छा आएगा। कितना आएगा? 975 ग्राम। 975 ग्राम? जी सर। अच्छा, देख लेते हैं सुबह कितना वजन आता है। हाँ, अभी तू क्या कहता है, कितना वजन आएगा? सर 850 पौने 9 से आएगा। 950 850? हाँ। चलो देख लेते हैं। राय तो अपनी अपनी है ना। जी सर। शमीर, तू क्या कहता, कितना वजन आएगा सुबह 3 नंबर का? सर मेरा अंदाज़ा 860 आएगा। 860 है। जी। वो तो 975 का काम बता रहा है कि 975 आएगा। ये तो इसकी उम्मीद है ला कर हो जाए। अच्छा, जी तुम्हारी उम्मीद नहीं है? जी नहीं। अच्छा, इस वक्त वजन कम आ रहे हैं यार। जी हाँ, बस थोड़ा ये फिलहाल डेंजरस है ना सर, मौसम के हिसाब से। मैं कहा सर ये जो फिलहाल है थोड़ा डेंजरस है कि मौसम के हिसाब से थोड़ा हाँ। नमी का इशू आ रहा है, इस वजह से थोड़ी वजन में कमी आ रही है। सही है। जी। चलो अल्लाह खैर करे। हाँ तो दोस्तों, चूज़ा आपने देखा, आपकी राय भी दरकार है। आप देखते हैं क्या राय देते हैं। तो चूज़ा आपने देखा है शेड नंबर 3 का। इंशाल्लाह ताला सुबह करेंगे इसका वज़न। तो जो भी आपको लगता है वज़न कि कितना आएगा, वो अपनी राय जो है वो लाजमी दिया करें। तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई मोहम्मद बिन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।